और ये देखो तुम मेरे 2 करोड़ का हेलीकॉप्टर। मेरे इस प्यारे से हवाई जहाज के अंदर अगर आपको बैठना है तो देखो 150 रुपया लेगा मैं। अच्छा, अगर आप लोग मेरे हेलीकॉप्टर के अंदर बैठते हो तो आप लोगों की सेफ्टी का पूरा ख्याल रखा जाएगा। और आपके पास जितने भी पैसे हैं उनको मेरे चोरी के थैले काले झोले के अंदर भर देना है। और आप सबके मोबाइल मेरे को दे देना ताकि आप कांटेक्ट कहीं पे नहीं कर पाओ एंड उनको लेके मैं नीचे कूद जाऊंगा। और फिर मैं काला झोला लेकर प्लेन से जंप कर दूंगा एंड आप फिर प्लेन को ड्राइव करते रहना। और थोड़ी देर के अंदर मेरा प्लेन पहाड़ से टकरा जाएगा। इसके बाद में 2 ही काम होंगे, प्लेन सीधा नीचे, आप सीधे ऊपर। और डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आपकी सेफ्टी का पूरा ख्याल रखा जाएगा। तो आप में से कौन कौन मेरे हवाई जहाज के अंदर बैठना चाहता है कमेंट करके बताओ।